अस्सलाम वालेकुम दोस्तों माशाल्लाह सन कने ते काटे दी मादी माशाल्लाह इन्होंने दी मटर ते बेर ते छोलिया पाया वा नाल मिक्स दाना मैं इन्हों रखा है वा ते डाइट का बहुत ख्याल करीदा माशाल्लाह सीजन चलता पाया वा जिन्ना अच्छा खवाओगे उन्ना अच्छा रिजल्ट आएगा। यह देखो इन्हें बेर सट्टिया नहीं है नाल ही पानी भी पी लिया बेर के नाल ही क्या बात है यदी ते मौसम जोड़ा बेर का ना यह बहुत ज़बरदस्त बेर चीज़ हैगी है। यह देखो है वैसे माशाल्लाह मटर खान दे थले राह वा वो भी बेर लगे खान उत्ते माशाल्लाह पाइनएप्पल कनोड़ है ने।